सर? अभी सर्विस सेंटर से ला रहे सर। नंबर उसका गाड़ी पूछ लीजिए ना। अरे सर नंबर मुझे नहीं पता है। हाँ थोड़ा तो हटिए सर, नंबर प्लेट तो उसी का है। हाँ बोलिए बोलिए मैम। इसका नंबर प्लेट है, नंबर प्लेट पूछ लीजिए। अरे वो सर्विस सेंटर से ला रहे हैं ना। कितना गाड़ी फास्ट चलाए आप वहाँ से? अरे मैम गाड़ी फास्ट। फास्ट चलाना नहीं है। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, उस चीज़ के लिए सॉरी। नंबर का वीआईपी मंगाना, कभी 15 दिन का टाइमिंग बोला। अरे सर इसका एक्सीडेंट हुआ था ना, तो उस टाइम नंबर टूट गया था, तो हमने उस टाइम से फिर लगवाया नहीं है। ड्रॉप कहाँ चला? नहीं चला।